एक शाम चिंकी बोली, बंटी चलो उस पुरानी लाइब्रेरी में चलते हैं। बंटी बोला, क्यों? चिंकी बोली, सुना है वहां भूत रहता है। जैसे ही दोनों अंदर गए, आ आ आछू, दोनों डर गए। ये क्या था? तभी सामने आया एक भूत नाक पकड़कर बोला, डरो मत बच्चों, मुझे बस जोर की छींक आती है। बंटी बोला, भूत को भी सर्दी होती है? भूत बोला, हाँ, रात भर ठंडी हवा में उड़ता हूँ, इसलिए दिन भर आछू आछू करता हूँ। चिंकी ने उसे दिया रुमाल। भूत बोला, वाह, अब तो मैं बन गया फ्रेश भूत कमाल। फिर अचानक भूत ने फिर छींक मारी, आछू, और सारी किताबें शेल्फ से गिर पड़ी। तीनों हंसते हंसते लोटपोट हो गए और बोले, ये भूत डरावना नहीं, पूरा छींकू कॉमेडियन निकला।